नमस्कार। तुलसी के पत्ते का रस निकाल के 1 चम्मच निकाल और पान के पत्तों का रस 1 चम्मच निकाल लें। इसमें थोड़ा शहद मिला करके ले लें। ये सभी तरह की खांसी में तत्काल आराम देगा। इसके अलावा सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, शरीर में यहाँ तक कि दर्द है, उनमें भी रिलीफ देने वाला रहेगा। इसके साथ साथ दिन में 2 बार कम से कम तुलसी, काली मिर्च, अदरक और दालचीनी, इसकी चाय पी ली जाए तो ये बहुत ही तत्काल आराम देने वाली चीज़ हो जाती है। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, मस्त रहें। थैंक यू।